आज गैरेथ बेल ने फुटबॉल से रिटायरमेंट अनाउंस किया ना, शॉकिंग न्यूज़। लेकिन हाँ, हम उनकी थोड़ी टैक्टिकल प्रोफाइल के बारे में बात करते हैं, क्योंकि गैरेथ बेल एक्चुअली साउथहैम्पटन में एज अ लेफ्ट बैक शुरू हुए थे, एज अ फ्री किक स्पेशलिस्ट विद नोन फॉर स्पीड। लेकिन टॉटनहम में जाके वो दुनिया के वन ऑफ द डेडलीस्ट अटैकिंग विंगर्स बने एंड इवेंचुअली अपनी टैक्टिकल प्रोफाइल डेवलप करते हुए राइट विंग स्ट्राइकर, कैम सेकंड स्ट्राइकर सब खेले और टॉटनहम के मेन मैन बने, ऑल बिफोर विनिंग द पीएफए प्लेयर ऑफ द ईयर एंड द यंग प्लेयर ऑफ द ईयर एंड बिकमिंग द वर्ल्ड्स मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर जब वो Real Madrid गए 85 million pounds के लिए, even breaking the sum that Real Madrid paid for Cristiano Ronaldo. He became part of the world's one of the most legendary attacking lineups in BBC. Bale, Benzema and Cristiano. ये तीनों की अटैकिंग ट्रायम्फेंट ने 5 चैंपियंस लीग, 3 ला लीगा टाइटल्स और एक कोपा डेल रे सब साथ में जीता। बेल की लेकिन जो इमेज है आफ्टर लिसनिंग टू सो मेनी ट्रॉफीज, उनकी इमेज एक यू नो नेगेटिव इमेज है बाय द एंड ऑफ हिज करियर। उनकी पिक्चर्स है ऑफ हिम स्लीपिंग एंड यॉर्निंग ऑन द बेंच। इंजरीज ने उनकी पेस ले ली जो उनका सबसे लीथल अटैक था। और आज हमें बेल एज अ गोल्फर ज़्यादा याद है, लेकिन उनकी इमेज क्या हमें एज अ लेजेंड याद रखनी चाहिए या एज अ फेल्ड फुटबॉलिंग प्रोडिजी? आप मुझे कमेंट्स में बताइएगा आपको कौन सा